हेलो फ्रेंड्स, खांसी है या फिर आपके सीने में जमा हुआ बलगम है तो उसको बाहर निकालने के लिए सबसे आसान घरेलू रेमेडी आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ। इसके लिए आपको 2 चम्मच के करीब शहद लेना है, यानी कि हनी। तो प्योर हनी आप ले लीजिए। शहद जो है हमारी सर्दी, खांसी और छाती पे जमे हुए बलगम को निकालने के लिए बहुत अच्छा होता है, बहुत ही गुणकारी होता है। और इसमें आपको मिलाना है आधे चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। जो आप अपने खाने में इस्तेमाल करते हैं वही हल्दी पाउडर लेना है। दोनों को अच्छे से मिलाने के बाद में हमारी खांसी की दवा जो है बिल्कुल तैयार हो गई है। आपको इसको सुबह में नाश्ते के आधे घंटे बाद ले लेना है, और ऐसे ही आपको रात को सोते समय लेना है। दिन में 2 बार इसका इस्तेमाल करने से आपको जल्द ही खांसी में और सीने में जमे हुए बलगम से